जिन्दाबाण, जिन्दाबाण याद है इनकी शरकार? अरे जब होनहार बच्चे लोन और एडमिशन के लिए तरस रहे थे तब ये अपने बच्चों को पिधेश भेच कर इतरा रहे थे ये तो शिबराज था जिसने आकर इन मिधा भी बच्चों का हाथ था माण अब हमारी तरक्की देखी नहीं जाती इनसे माप करो माराज हमारा नेता तो शिबराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार अरे गाड़ी चलाना तो दूर पैदल चलने लाइक रस्ते तक नहीं छोड़े थे इन्होंने वो तो जब शिबराज आया तब कहीं जाकर गली, महले और गाउं शेहरों में सड़कें दिखने लगी अरे उचे महलों में रहने वालों तुम क्या जानो गरीब की तकलीब को माप करो माराज हमारा नेता तो शिबराज विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये लोग जब दिल्ली जाकर एक परिवार की सेवा में व्यस्त थे ना तब शिबराज था जो केंदर सरकार से प्रतेश के लिए फंड ला रहा था हपने आकाउं की सेवा से फुर्सत मिलती विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार दस सालों में बूंद बूंद के लिए तरसा दिया था फसलों को खेत बंजर दिखने लगे थे दर्द तो हमारा सिफ शिबराज ने समझा किसान का बेटा है ना गाउं गाउं में नहर और विजली ले आया वो अरे, पानी, खाद और यूरिया तक के लिए तरसा दिया था इनकी सानों को माफ करो महराज हमारा नेता तो शिबराज विकास का साथ दे, भाजपा को वोट दे आप देख रहे है दखल न्यूज चुनाव में दलबदल का दोर लगा तार जारी है चाहे वो टिकेट के लिए हो या पत के लिए है ऐसा ही कुछ मलकित सिंग के साथ भी हुआ जब उन्हें भाजपा से टिकेट नहीं मिला तो उन्होंने सापाक्स से चुनाव लड़ने की ठान ली मलकित सिंग सिंधु ने भाजपा से बगावत कर सपाक्स पार्टी का दामन थाम लिया है साथ ही अपने बिधान सवाशेत्र में संधु ने अपना जन संपर्क करना शुरू कर दिया है वहीं मलकीत सिंग संधु का मुंगावली विधानसवा शेत्र में अच्छा बर्चस्व है संधु के बर्चस्व के कारण चुनाब में भाजपा को काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है आप देख रहे हैं दखल न्यूज याद है इनकी सरकार जब ये दिल्ली में बैट कर गुल छर्रे उड़ा रहे थे ना तब एक शिवराज भाईया ही थे जो हमारी लाल्लियों की पढ़ाई लिखाई उनके शादी ब्या की फिकर मामा बन कर कर रहे थे आधी आबादी का दर्द समझ में नहीं आता था इने अरे माफ करो महराज हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये वही लोग है जो गरीबों की टपकती छते देखकर अपना मुँ फेर लिया करते थे वो तो मोदी आया तब जाकर हमारे सर पर पक्की छते आए गरीबी हटाओ कहते कहते गरीबों कही हक खा गय थे ये लोग माप करो महाराजी हमारा नेता तो शिवराज विकास का साथ दे भाजपा को वोट दे याद है इनकी सरकार ये जब बुज़ुर्गों से पैर छुआ कर चोड़े हुए जा रहे थे ना तो हमारा शिवराज उन्ही बुज़ुर्गों को माबाप मान के तीरफियत्रा करवा रहा थे आज वोट लेनी की बारी आई तो बुज़ुर्गों को गले लगाने के ठोंग कर रहे हैं ये लो ए माप करो महाराज हमारा नेता तो शिवराज